एक्सक्यूज मी, सॉरी फॉर डिस्टर्बिंग। एक्चुअली मैं एक मैजिशियन हूँ, ठीक है, एंड मेरा कुछ देर में शो है यहाँ पे म्यूजियम में, ठीक है। तो मैं थोड़ा सा फर्स्ट टाइम है ना आज मेरा, तो मैं थोड़ा सा नर्वस हो रहा हूँ। तो आप लोग को एक मैजिक दिखाओ क्या, आप बता देना। हाँ नहीं है ना? नहीं, डेंजरस क्या होगा, ठीक। आप लोगों का फेवरेट फूड क्या है? बिरयानी। खाना बिरयानी, अच्छा बहुत सही। आपका सबका ही बिरयानी फेवरेट फूड। तो मैं अपने मैजिक से आपके सामने अभी बिरयानी ला दूंगा, ठीक है। आप अपना हाथ ऐसे कीजिए, एक मंत्र बोलिए, उच्च पादम, मध्य पादम, तुरतुरिया पादम। अच्छा, तो अब आंखें बंद कीजिए 1 सेकंड के लिए। अब आंख खोलिए, ये ना बिरयानी खा लीजिए।